हाय गाइस, मेरा नाम सोने और आप देख रहे हैं आईटी सॉल्यूशन 24x7। आज हम इस वीडियो में जानेंगे HP LaserJet M1005 प्रिंटर में गियर जो होता है, प्लंजर के पास जो गियर होता है, मतलब पेपर पिकअप करने वाले जो गियर होता है वो नहीं घूम रहा है, तो उसको कैसे घुमाना है या फिर मतलब खींच दिए उसको कैसे चेंज करना है, आज हम इस वीडियो में बताएंगे। देख सकते हो HP 1005 प्रिंटर। इसको हम जब भी पावर में देख सकते हो, निरंतर एक साउंड क्रिएट हो रहा है, देख सकते हो। और हम एक बार पेपर भी देकर आपको दिखा देते हैं। मैं टेस्ट देने के लिए ऐसे पुराना पेपर यूज कर रहा हूँ, देख सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर गियर थोड़ा रोटेटिंग नहीं करेगी। देख सकते हो टिक टिक आवाज़ आ रहा है, लेकिन वो वाले गियर देख सकते हो रोटेट नहीं कर रहा है, देख सकते हो। अब इस वाले गियर को हमको चेंज कर देना है। सबसे पहले प्रिंटर को कार को डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद इसको हम खुला कर लेते हैं। आगे खुला हुआ है स्क्रू ड्राइवर छोटा सा, उसका पैकेज, और इसको कुछ इस तरह खोल लेना है। इसको इसे डिस्कनेक्ट कर लेना है, तो पूरा का पूरा सेट खोलना पड़ेगा। इसको ऐसे खोलना है। उसके बाद यहाँ पर 6 स्क्रू लगे हुए हैं, देख सकते हो। एक दो अच्छा, इसको भी ऐसे निकाल लेते हैं। इसके पीछे आ जाते हैं, जो 3 स्क्रू लगे हुए हैं यहाँ पर खोल लेते हैं। ये वाले खोलते हुए हम पहले ये वाले खोल लेते हैं। ये वाली जो साइड की पे इसको खोल लेते हैं। अगर मैं पर देखता हूँ, अगर नहीं किया तो हो जाएगा क्या। ये टेबल है, सारे के सारे खोल लेना है। गलत मार्किंग किया है किसने, इसको खोल रहे हैं। इस फ्यूजर सेक्शन को खोल लेते हैं। ये देख सकते हैं, इसको फ्यूजर सेक्शन का कहते हैं। इसको खोलने के लिए बस 3 इसको खोलने का है। तीनों के तीनों इसको हमने खोल लिए हैं। अभी क्या करते हैं, ये वाली सेक्शन को खोलना है। ये वाली सेक्शन को खोलने के लिए 1 2 3 यहाँ पर मैंने ऑलरेडी खोल रखा है। अभी 4 नट खोलने बाकी है, देख सकते हैं। दो नीचे हैं, ये देख सकते हैं। और एक यहाँ पर है 5। तो इसको एकदम आराम से खोल लेना है आपको। और ये रहा वो गियर जिसकी वजह से ये घूमने पा रही है। तो गियर को इस तरह और इसके दोनों तरफ तो इस तरह से प्रेस करके निकाल लेना है। तो सबसे पहले ये वाले गियर को निकाल लेना है। उसके बाद ये वाले गियर दोनों साइड इसे प्रेस करके निकाल लेना है। थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है।
स्टॉप हो रहा है। ये गियर हमारा सही है, गियर देख सकते हैं हमारा बिल्कुल सही है, फिर भी हम चेंज कर लेते हैं। यहाँ पर एक फूल फंसा हुआ था, इसको इधर खोला है तो साफ कर लेते हैं। हमने इसे भी चेक कर देख लेते हैं। तो सेम गियर पर हमें लगा लेना है। कुछ सूत्रों से पता चला है कि इस गियर का नाम पिकअप गियर बोलते हैं। इससे पहले हमें इसका नाम मालूम नहीं था। देख सकते हैं बिल्कुल नया वाला गियर और ये रहा हमारा पुराना वाला गियर। तो इसे साइड कर लेते हैं, इसको लगा देते हैं। देख सकते हैं पंजर को इसे रख के इसको लगाना है। एक बार लगाने से सिंपल सा है। उसके बाद से और इसको थोड़ा देख के अप डाउन होना चाहिए। ये घूम रहा है, जैसे पंजर टाइम इसे हो जाएगा अपने आप। हम शायद काम कर सकते इसको फिटिंग कर लेते हैं। और सबसे मेन चीज़ एक बार खोला है तो इसको साफ कर लेते हैं। बस ब्लोर नहीं है, अभी ड्रायर से काम चल रहा है। थोड़ी सी धूल मिट्टी जम गई। प्रिंटर को भी आप इस तरह से कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये इंक वाला प्रिंटर नहीं, तो लेजर वाला प्रिंटर है। जैसे का वैसा था वैसे का वैसे इसे लग देना है। दिक्कत वाला काम है। आराम से एकदम कर लेते हैं, जैसे स्क्रू लगता है पंचर के साथ इसको हमें कस लेते हैं। पहला स्क्रू हमारा यहाँ पर लगेगी, पहला स्क्रू ये रहा, दूसरी तीसरी। इसको हमने लगा लिया है, उसी से इसको पंजर कहते हैं। ये उसका हुआ है, वहाँ पर इसे कनेक्ट कर लेते हैं। ये रहा फीचर सेक्शन, इसका वीडियो तो अलग से डालेंगे। इसके अंदर क्या होता है और ये ख़राब होने से क्या क्या दिक्कत आती है, इसका भी वीडियो हम बना के डालेंगे। इसको नीचे से लगाना पड़ता है, इधर उधर हुआ तो वापस से खोलना पड़ेगा। थोड़ा टाइम लेते लेते लगाना पड़ेगा। और इसका 3 स्क्रू लगता है, और सबसे मेन इम्पोर्टेंट केबलिंग, मतलब जो केबल है इसका उसको कैसे लेना है। पहले जब मैंने खोला था वो गलत था, वो केबलिंग उसका गलत था। देखो सबसे पहले अब ये वाली केबल ले जाने की, इसको ऐसे ऊपर लेकर हाथ से नीचे ब्लू वाली और इन दोनों के साथ एक बार कैसे ले जाना है, ऐसे ले जाते हैं। उसके बाद ये वाले केबल जैसे बोलेंगे तो वैसे ये ले जाएंगे। उसके बाद ये वाले आएगा, ये देखो यहाँ पर से यहाँ से यहाँ, उसके बाद यहाँ से लगेगी, क्योंकि ये है उसका बड़ी आर्थिंग।
उसका जो आर्थिंग वाली पॉइंट होता है ये होती है। फिर उसके बाद तो ऐसे लेकर ऐसे ले जाते हैं, फिर इसको ऐसे ले जाकर तो भी ऐसे, और इसको इससे थोड़ा अंदर की ओर ये केबल गया। और ये वाली दूसरी ये होता है हमारे हीटर की केबल, देख सकते हैं। इसको ऐसे ऊपर की ओर ऐसे करके ऐसे लगाना है। इसके मन में डाउट हो रहा है हीटर ख़राब हो रहा है या नहीं है, या भाई हीटर भी ख़राब हो रहा है, होता है, मतलब ख़राब होता है, मतलब इतना जल्दी भी नहीं, लेकिन हीटर ख़राब होता है। उसके बाद उसका ऊपर की जो पार्ट है इसको थोड़ा खराब कर लेते हैं ब्रश से। जानता हूँ ये वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा, ये वाली अगर यहाँ पर लगेगी कोई डरने की बात नहीं, यहाँ पर लगती है। उसका स्क्रू है, सॉरी यार एक और गलती नहीं करनी, ये वाली पहले जैसे हम लगा तो सकते हैं, लेकिन पहले पहले लगना चाहिए था। देख सकते हैं थोड़ा पहले, ये वाली थोड़ा पहले लगेगी इसको कुछ इस तरह से, बाद में भी लग जाती है, लेकिन पहले आपको लगाना होना चाहिए था। वीडियो जल्दी के चक्कर में भूल गया। यहाँ पे लगा देते हैं। अभी दोस्तों चेक कर लेते हैं, तो ये जो पार्ट है उसका भी गर्म करता है। लगाना पड़ता है, और इधर लगा तो ऐसे ही नहीं लगा तो चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फिर भी हम लगा लेते हैं। सबसे पहले नीचे से हो गया, ये वाले ये भी हो गया, और इसका सिर्फ ये रहा इसका मरोगा केबलिंग कर लेना है। देख सकते हो गाइस, एचपी प्रिंटर का जो भी इशू था हमने सॉल्व कर लिया। देख सकते हो यहाँ पर एक साउंड हो रही थी और वो नहीं हो रही है, ये देख सकते हो। हालांकि उसका गियर मैंने चेंज किया था, लेकिन हुआ नहीं, वापस से वो वाले गियर लगा लिया। प्लंजर थोड़ा बेंड हुआ था, इसको हमने बस सही कर लिया और चल रहा है अभी, देख सकते हो एकदम ठीक ठाक से चल रहा है। और मैं पेपर को भी पिकअप करके दिखा देता हूँ एक बार। मैंने कॉपी सेट कर ली, बीस कॉपी एक साथ उठा रहा हूँ। देख सकते हो अभी मैंने इसको जेरॉक्स पे टांग दी, ये देख सकते हो कॉपी ले रही है। 20 का 20 पेपर निकलेगा अभी इसमें से, देख सकते हो। साउंड भी एकदम मस्त हो गया, मतलब इतना नहीं, थोड़ा रिलायबल है, पेपर भी सही जा रहा है। देख सकते हो हमारा आउटपुट है, देख सकते हो। पहले ये एक भी पेपर नहीं खींच रहा था, अभी देख सकते हो पूरा का पूरा पेपर लग रहा है। तो इसी बात पे गाइस सब्सक्राइब करना, लाइक करना।
कमेंट और शेयर भी कर देना। बाय, थैंक यू।